फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल इंडियन सुपर गर्ल्स। आज मैं आपको बना के दिखाने वाली हूँ चिकन जलफ्रेजी। चिकन जलफ्रेजी इंडियन चाइनीज डिश है और ये बहुत ही डिलीशियस डिश है। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। हमें चाहिए 250 ग्राम्स ऑफ बोनलेस चिकन, 3 टेबलस्पून ऑफ वेजिटेबल ऑयल, हाफ कैप्सिकम को मैंने ऐसे क्यूब में काट लिया है, हाफ चॉप्ड टमाटो, चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स, हाफ इंच जिंजर, 3 to 4 क्लोव्स ऑफ गार्लिक जिसको मैंने इस तरह से काट लिया है, 3 ग्रीन चिलीज, हाफ अनियन को मैं क्यूब करके काट लिया है, हाफ टी स्पून ऑफ कश्मीरी रेड चिली पाउडर, हाफ टी स्पून ऑफ टर्मरिक पाउडर, हाफ टी स्पून ऑफ गरम मसाला पाउडर, सॉल्ट टू टेस्ट, हाफ टी स्पून ऑफ क्यूमिन पाउडर, हाफ टी स्पून ऑफ कोरिएंडर पाउडर एंड 2 टेबलस्पून ऑफ टमाटो केचप। तो मैंने अब एक पैन को गरम कर लिया है और उसमें 3 टेबलस्पून ऑफ ऑयल ले लिया है। ऑयल गरम होने पर मैं उसमें प्याज ले लूँगी और उसको मीडियम आंच में ऐसे फ्राई करते रहना है। थोड़ा सा ब्राउन होने पर इसमें हम कैप्सिकम ले लेंगे और कैप्सिकम को भी 2 से 3 मिनट तक फ्राई करते रहना है। चुटकी भर नमक ले लिया मैंने और देखिए हमारा फ्राई हो गया है। अब एक प्लेट में मैंने फ्राइड अनियन एंड कैप्सिकम निकाल लिया है और उसी पैन में मैं और 1 टेबलस्पून ऑयल ऐड कर दूंगी और फिर उसमें मैं जिंजर एंड गार्लिक को जो काट के रखा था वो ऐड कर लूँगी। इसे मीडियम हीट पे ऐसे ही चलाते रहना है जब तक इसका रॉ स्मेल चली ना जाए। फिर इसमें हम ग्रीन चिली ऐड कर लेंगे। कुछ सेकंड तक इसे चलाने के बाद हम उसमें टमाटो, जो चॉप टमाटो है वो डाल देंगे। अब हम एक एक करके सारे मसाले ले लेंगे। गरम मसालों को छोड़ के क्यूमिन पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, कश्मीरी रेड चिली पाउडर, टर्मरिक पाउडर, थोड़ा सा बचा के रखा है जो हम बाद में यूज़ करेंगे, एंड सॉल्ट। मसालों को हम फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 2 से 3 मिनट तक चलाने के बाद हम फ्राइड जो अनियन एंड कैप्सिकम था वो उसमें ले लेंगे एंड सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। 2 टेबलस्पून ऑफ टमाटो सॉस ले लेंगे हम इसमें और फिर हम इसमें 1 कप के करीब पानी ले लेंगे। अब इसको हम मीडियम हीट में कुछ देर तक पकाएंगे और कवर कर देंगे। करीब 3-4 मिनट तक हम इसे कवर करके रखेंगे और देखिए ये पक चुका है। अब हम इसमें चिकन डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे चिकन के साथ इस तरह से। अब थोड़ा सा हल्दी पाउडर हम इसमें ऐड कर लेंगे और सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मीडियम हीट पे इसे 5 से 6 मिनट तक ऐसे ही चलाते रहना है। मैंने यहाँ पे और 1 कप पानी ऐड किया है। अब इसको हम कवर कर देंगे और 7 से 8 मिनट तक हमें ऐसे ही मीडियम आंच में इसे पकाना है। 7-8 मिनट के बाद देखिए अब ये हो चुका है। हम ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाला स्प्रिंकल कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स ऐड कर देंगे और मैंने इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर यूज़ किया है, हाफ टी स्पून के करीब। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ना भी यूज़ कर सकते हैं। और हमारा जलफ्रेजी इज़ रेडी नाउ। सर्व कीजिए चिकन जलफ्रेजी स्टीम्ड राइस के साथ एंड एंजॉय कीजिए। एंड इफ़ यू एंजॉयड वॉचिंग माई वीडियो, डोंट फॉरगेट टू लाइक माई वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय।